लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए। लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए। और थोड़ा ऊपर हो जाइए। इसको गर्दन के पास रखिए, ये हाथ नहीं, ये बस। लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए। सेम पोजीशन। अब करवट लेकर के बैठिए। करवट लीजिए पहले। पैर झुला के बैठिए। गर्दन को लॉक कीजिए। ऐसे टेक डीप ब्रेथ, ब्रेथ आउट। टेक डीप ब्रेथ, ब्रेथ आउट। टेक डीप ब्रेथ, ब्रेथ आउट। आइए यहाँ पे। गर्दन को एकदम ढीला छोड़ दीजिए। ये आपका सबसे जो टॉप वर्टिब्रा रहता है, सबसे ऊपर C1, जिसको एटलस वर्टिब्रा बोलते हैं, उसका कर रहे हैं। इसको गर्दन को ढीला छोड़िए। आइए इधर। गर्दन को लॉक कीजिए, ऐसे ऐसे। लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़िए।